Hello everyone, this is Dr. Priyanka Maurya and today I have come with a new topic that is the गीली खांसी मीन्स वल्गम वाली खांसी, ऐसी खांसी जिसमें कफ निकलता हो। तो इस दौरान आप मेडिसिन क्या ले सकते हो। तो पहला जो हमारा सिरप है दैट इज़ द एस्कोरिल एलएस सिरप, सेकेंड है आस्ताखाइन एलएस सिरप एंड थर्ड वन इज़ द रेस्पीरा एलएस सिरप। इसमें से किसी एक सिरप को आप ले सकते हो जो कि आपकी खांसी में बहुत ज़्यादा आरामदायक होगा। धन्यवाद।